हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ममास किचन। गणपति उत्सव की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ एक पारंपरिक मोदक की रेसिपी लाई हूँ। आज गणेश जी के भोग के लिए एक ऐसे मोदक बनाने वाली हूँ जो महाराष्ट्र और तमिलनाडु की ऑथेंटिक रेसिपी से बनाएंगे। गणेश महोत्सव में महाराष्ट्र में हर घर में यह मोदक बनते हैं। इस मोदक को मराठी में उकडीचे मोदक कहा जाता है और तमिल भाषा में उसे कोडकट्टे कहते हैं। ये गुड़ और चावल से बनता है और गीले कोपरे से बनता है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी हर नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करेंगे। तो स्टफिंग के लिए मैंने ये गीला कोपरा लिया है। उसके ऊपर के छिलके निकाल के मैंने उसको छोटे टुकड़े में काट लिया है। अब उसको मिक्सर के जार में क्रश करेंगे। उसको एकदम ही फाइन क्रश करना है आपको। ये मेरा कोपरा क्रश होके तैयार है, एकदम अच्छे से क्रश हो चुका है। ये देखिए, इतना फाइन आपको क्रश करना है। अब उसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन गरम करने के लिए रखा। उसमें 2 टेबलस्पून घी लेना है। घी गरम होते ही मैं उसमें चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स डालूंगी। क्योंकि मैंने पहले उसको रोस्ट नहीं किया था तो मैं घी रोस्ट करूंगी। और ये 3 टेबलस्पून जितने तिल है वो ऐड करेंगे। 1 टीस्पून जितनी खसखस है वो भी ऐड करेंगे और उसको धीमी आंच पे 2 से 3 मिनट तक रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने से उसका क्रंचीपन बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है। अब उसमें हम लोग गुड़ ऐड कर देंगे। गैस की आंच एकदम मीडियम रखें और जब तक गुड़ पिघल जाए तब तक आप उसको गर्म करें। अब गुड़ पिघल के तैयार है तो उसमें हम लोग कोपरा ऐड करेंगे। अब कोपरा को भी अच्छी तरह मिक्स करके धीमी आंच पे कम से कम 5 से 6 मिनट तक उसको पकाएंगे, जब तक कि गुड़ का पानी अच्छे से सूख ना जाए। ये देखिए, मेरा स्टफिंग रेडी हो रहा है और भी 2 से 3 मिनट तक हम लोग उसको पकाएंगे। अब उसमें मैं इलायची और जायफल का पाउडर ऐड कर रही हूँ। 10 से 12 इलायची ली है और 1/4 टीस्पून जितनी जायफल का पाउडर ऐड किया है मैंने। उसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये स्टफिंग ऑलरेडी रेडी हो चुका है, एकदम सूखा हो चुका है। तो उसको एक बाउल में निकाल के ठंडा कर लेंगे। अब ऊपर की कोटिंग के लिए मैंने एक बाउल पानी लिया है, उसको गर्म करेंगे धीमी आंच पे। उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, 1/2 टीस्पून जितना ही ऐड करें। अब उसमें हम लोग 2 टेबलस्पून जितना घी ऐड करेंगे। अब गैस की आंच बंद करें और उसमें जितना पानी लिया था उतना ही आप चावल का आटा ऐड करें। 1 कटोरी पानी तो 1 कटोरी चावल का आटा लेना है आपको। अब गैस बंद करके ही आटे को मिक्स करें। अब उसको नीचे ले लें और अपने हाथ से उसको मिक्स करें। अच्छे से मसल के मिक्स करना है उसको। अगर आपको थोड़ा पानी कम लगे तो आप गुनगुना पानी 1 या 2 चम्मच ऐड कर सकते हो। ऐसे ही सॉफ्ट आटा आपको गूंद के तैयार करना है और उसको अच्छी तरह मसलना है ताकि उसमें से चिकनाहट आ जाए, अच्छा चिकना हो जाए आटा। थोड़ा सा घी ऐड करें और उसको एक बार गूंद ले वापस। अब मेरा एकदम सॉफ्ट आटा तैयार हो चुका है।
10 से 15 मिनट ये आटे को गूंदना है अच्छी तरह। अब ये मोदक का मोल्ड ले, उसको अंदर से घी लगा के अच्छी तरह ग्रीस करें और मोदक को टाइट ही बंद करें और टाइट पकड़े। अब उसमें थोड़ा सा चावल का आटा भरें, अपनी उंगलियों से दबाकर बीच में होलो करते जाए और साइड में उसको प्रेस करते जाए और बीच में ऐसे स्टफिंग के लिए जगह बनाएं। चारों तरफ इक्वली आपको प्रेस करना है। अब इसमें हम लोग स्टफ़ करेंगे। जो स्टफ़ किया था, हम लोगों ने स्टफिंग रेडी किया था, वो अच्छी तरह उसको स्टफ़ करें। उसको भी उंगली से अच्छी तरह दबाएं और चारों तरफ से उसको बंद कर लें। अगर थोड़ा खुला रहता है तो ऐसे थोड़ा आटा लेके उसको कवर करें और उसको अच्छी तरह पैक कर दें। अब तैयार है मोदक। उसको धीरे से खोलेंगे। ये देखिए कितना अच्छा मेरा मोदक बना है। अब मेरा उकड़ीचा मोदक तैयार है। वैसे ही हम लोग सारे मोदक बना लेंगे। अब जिसमें हम लोग स्टीम करेंगे उसमें आप घी लगाएं, उसको ग्रीस करें ताकि मोदक उसमें चिपके नहीं। और उसमें तैयार किए हुए मोदक रखें। अब सारे मोदक मेरे तैयार हैं। अब एक बड़े बर्तन में बॉटम में पानी डालें और एक स्टैंड लगाएं जिसमें हम लोग स्टीम करने वाले हैं। उसमें ये स्टीमर रखें और केसर मिलाया हुआ दूध उसके ऊपर थोड़ा थोड़ा डालें ताकि उसका फ्लेवर और उसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाए। केसर से उसका कलर बहुत ही अच्छा आता है और एक अलग सी फ्लेवर आती है उसमें। अब उसको ढककर कम से कम 12 से 15 मिनट तक स्टीम करें। अब 12 से 15 मिनट बाद मेरे मोदक एकदम तैयार है। अच्छा उसका टेक्सचर भी आ गया है और अच्छे से पक गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी कैसी लगी आप सबको, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सारी सामग्री और उसका मेज़रमेंट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है और भी एक मोदक की रेसिपी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली है, तो ज़रूर चेक करें। और भी नई रेसिपी के लिए मेरे साथ बने रहें। मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। हैप्पी कुकिंग फ्रॉम ममाज़ किचन।